तो हेलो गाइस, आज हम गिराने वाले ब्लॉक। आप देख सकते हैं हमारी मशीन लग चुकी है ब्लॉक में और इस ब्लॉक को हम नीचे गिराने वाले हैं। ये हमारा पूरा का पूरा फाड़ा है जो काफी ज्यादा बड़ा है और पूरा का पूरा एक साथ नहीं गिरेगा, इसलिए हमने इसको पीस कर दिया है और इस पीस को हम अब नीचे गिराने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा गट्टा चौड़ा हो गया। अब मशीन नीचे मलबा डाल रही है ताकि नीचे गिरकर फूटे नहीं, यानी कि फ्रेश ब्लॉक है और नीचे गिरते ही फूटे नहीं, इसलिए हम नीचे मलबा डाल रहे हैं। तो आप देख सकते हैं मशीन ने नीचे मलबा डाल दिया है। अब हमारी मशीन इसको गिराने वाली है। तो आप देख सकते हैं हमारी मशीन ने इसको चौड़ा कर दिया। पीछे से मशीन लगाएंगे, यानी कि साइड में से मशीन लगाएंगे। इसमें काफ़ी ज़्यादा रिस्क भी रहती है क्योंकि हमारी मशीन नीचे खड़ी हुई है और ये ऊपर भी आ सकता है, इसलिए हम साइड से मशीन लगाते हैं। और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा चल चुका है और काफ़ी ज़्यादा रिस्की हो चुका है और पूरा का पूरा गिरने की पोजीशन पर आ चुका है। अब हम इसको दूर से मशीन लगाकर खींचेंगे, यानी कि ये पास में बहुत ज़्यादा मशीन है इसलिए ऊपर आ सकता है, इसलिए हम इसको मशीन को दूर रखकर अब इसको खींच कर गिराएंगे। तो आप देख सकते हैं मशीन ने अब इसको खींच कर गिराने वाली है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से मशीन को गिरा रही है और फाइनली गाइस हमारा ब्लॉक सक्सेसफुली गिर चुका है। तो कैसा लगा हमारा ब्लॉक, कमेंट करके जरूर बताना, जरूर